सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग और सूरज ब्लॉग्स पे आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। आज फिर से आप लोगों के लिए लेके आया हूँ एक बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही फनी, बहुत ही हिलेरियस प्रैंक, जो कि टाइटल थंबनेल देके आप लोग को समझ गया होंगे। तो ज़्यादा बकबक करके आप लोग का टाइम ख़राब नहीं करूँगा, सीधा कांड करूँगा। और भाई एक चीज़ बता दी, ये प्रैंक मैं अपना चैनल पे तो पहली बार ट्राई कर रहा हूँ। पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, समझ में नहीं आ रहा है, थोड़ा डर भी लग रहा है। लेकिन ये प्रैंक आज होके रहेगा और सिर्फ अन्नू पे नहीं, पूरा फैमिली के ऊपर होगा। तो वीडियो पे ऐसे ही बने रहिए, गारंटी देता हूँ बहुत मजा आएगा। तो चलिए कांड को करते हैं शुरू। चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। नहीं उतना नहीं। बहुत बदमाश है, मैंने सोने टाइम हमको ढूंढेगा ही ढूंढेगा। उसको सुला तो अरे ये बता रहा था सुबह 6:30 बजे रेडी हो गया था जाने के लिए। तो लोग जाने ही नहीं देंगे। जैसे हमारे घर तो काम वाली छूट गई है ना, इसीलिए आपका बहन को बना दिया है काम वाली। तो आप क्या हुआ? सही में देखिए ननद काहे ला होती है? वेतन का हम कितना मिलेगा? वेतन मिलेगा आपको तो पति दे आपको नहीं चाहिए। एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल। लवली जी कहिए जाएंगे कोलकाता बोलिए तो। तुमको जाना है क्या कलकत्ता? हम नौकरानी बन गए हैं, हम कहीं जाने लायक इंसान नहीं बचे हैं, ठीक है? उतना ढोंग मेरे पास मत करिए ढेर। हम कहाँ जाएंगे? अबे साले, क्या हो गया? कुत्ता है। अरे पति को नहीं मारते यार। अरे हो गया है यार, मेरा बात सुनो। अरे मेरा बात सुनो यार, मेरा बात सुनो पहले। आज के बाद इस घर में मूली का पराठा नहीं बनेगा। मूली का पराठा तो का पराठा दीदी? पराठा मूली का पराठा नहीं था, सत्तू वाला पराठा था, ठीक है? कच्चे का पराठा था, लिट्टी बना था। हाँ, प्याज था ना, इसीलिए निकल रहा है आपका कुछ। लाज शर्म लज्जा रख के बहन है ये चल रहा है। ये भगवान का देन है। बात तो सही बेच रहा है, मतलब किसी के भी सामने हैं? किसी के भी सामने ये किसी को नहीं देखता है कौन पाना पानी दोनों सूंघा सूंघी करिए। हम सी चले। फैन ऑन कीजिए। सॉरी सॉरी सॉरी। हुआ। अरे क्या हुआ? अरे अच्छा ठीक है, ठीक हो जाता है यार कभी कभी। गिर गया, लाभली गिर गया हल्का से। नहीं हो जाता है यार, तुम लोग ऐसे। अरे अच्छा ठीक ठीक है, सॉरी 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 सॉरी। सुनो ना, एक काम करो, सबको खाना दे दो, ये लोग निकलने भी वाला है। बाबू हमको आप मशीन उसीन समझ के रखे हैं। खाना तो जल्दी 1 बजे ही लोग खा चल लेगा। जाएगा। 1 बजे ही खा लेगा। अभी तो लवली बोले रुकिए थोड़ा हम नहा लें। कब बन रहा है? आपका ही बन रहा है, आप तो डाठा खाते नहीं हैं। बैगन और चीज दे लेता है क्या? नहीं यार, उल्लाला उल्लाला मछली बना है? उल्लाला उल कि चारा माछ लगे का होता है? फैंटासी। गधा जैसा नहीं करिए, ठीक है? ओ पेटो खींच रहा, पेटो पेटो क्या पेटो हुआ? ये ला, पेटो पेटो खींच ये रहा ला? है। हाँ हाँ हाँ, का खींच रहा है। क्या करें? मजा आया। क्या हुआ? निकलो तो यहाँ से, जल्दी निकलिए। अरे वो तुम ही तो खिलाई हो, हम खुद से लेके थोड़ी खाए। तुम कोई बकबक करना अब ही। खिलाओ पराठा। वो होता है, कभी कभी हो जाता है नेचर। सब खाना नीचे खुला है, गैस घुसेगा। आधा तो छोड़ ही देता है। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। क्या रे? खराब है। तो वाह को
ए राज आप खा लिया, हम लोग को नहीं खिलाएंगे? आप लोगों को हाथ दिया है ना भगवान, खाइए। बोल रहा है, इनको बोल रहे हैं जल्दी जाइए बीबी बुजू, नहीं तो तलाक देके भाग जाएगी नैहर, ठीक है? अब आप जाइए जल्दी अपन दूल्हा बुजू, नहीं तो आपको भी डिबो दो, जो नैहरे रहिए। वो तो बोल रहे हैं आपको भेजने के लिए। हम तो बोल रहे हैं हम चल जा रहे हैं, आप यहाँ रहिए लाला के लिए। गोलू के खबर दीजिए। तौबा तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया। ये भाभी तो पागल जैसा हाथ कह रही है भाई, ये सब काम करते हो, खाना खाने बैठे कम से कम अभी तो कुछ लिहाज करो। महक रहा है भाभी, सुबह सुबह पानी पी के जाना चाहिए। अरे कहाँ गए ना टाइम में? प्रभु हम नहीं खाइए खाइए, आप लोग खाइए। शांति से खबर खाओ। हम नहीं किए, ये किया हम नहीं शांति किए, से खबर बोलिए। चलो झूठ का बात नहीं है। जब हम किए तब किए। अरे कल सत्तू भाभी रोटी से- खाए हैं, इनका भा- पेट खराब हो गया। भाभी के पास से स्मेल आ रहा है। दूर है, दूर बैठो। खाना खाने का टाइम कम से कम तुम लोग को इस बात का ध्यान रखना चाहिए। कसम हम नहीं किए बाबू, सही में हम नहीं, सुना था? हम नहीं किए हैं, ये बस ऐसे हम नहीं किए हैं। बोलिए आप किए हैं। एक छोड़िए आप आप ही आराम से। तुम्हारा कसम हम नहीं किए। फैंटे चलो, फैंटे हो चलो, गया जो हो गया छोड़िए खाना फैंटे चलो। खाना खाओ, खाना खाओ। हो जाता है यार, हमको भी, सबको हो जाता के है, हमारे ऊपर लगा दे रहे हैं। गजब टूबीबाज आदमी। हो जाता है। नहीं ना, कभी कभी तो हमारा फ्लो में भी हम निकल जब जाता है। पाते नहीं है, खाने के टाइम हम पे जब पाते अरे नहीं ठीक है है, यार, अच्छा। हम जब पाते नहीं, हम काहे मानेंगे कि हम पाते कोई नहीं, आप नहीं करते, हम ही लोग करते हैं, ठीक है? इनका फैन पेट चला खराब दिया। है ना, आप बोलिए सब हाँ मेरा पेट खराब है, हाँ। आप पाते हैं तो हाँ। देखें हुआ हाँ मान गए। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। हाँ, मछली कैसे बना था? आज हम नहीं बनाए हैं, आए बनाए हैं हमारा पुआ सा। यही तो है? कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। के बारे से सुना दादा এরকম করে উঠলো দেখলেনি सुनो तो खावा आस्ते टाइम आराम से खाओ यार। हम नहीं खाएंगे। ए मार खा लो। बहुत पक के अपने তোর এটাই হওয়া উচিত মানুষ খাওয়ার টাইমে কেউ পাবে मेरे पास आके मत करिए, ठीक ना? मजाक कर रहे यार। कौन सी के मजाक कर रहे हैं? अपने पाद रहे हैं, मेरे ऊपर इल्जाम नहीं, लगा गलत बात। तुम करके मेरा ऊपर इल्जाम मत लगाओ, नहीं गलत बाबू, बात। एक लग पड़ खींच के, ठीक ना? नहीं, कैमरा सब ठीक है, हमको खाना खाने के समय ये सब अच्छा नहीं लगा। कैमरा कहे कि ओ इसको मतलब प्रैंक कर रहे हो, प्रैंक कर रहे हो हरामजादा। अरे तो मारने वाला कौन सा बात है? सबके सामने स्वादने वाला कहे मेरे ऊपर, स्वादने में आई एम सॉरी बाबू। खत्म।